आज हम अपना डॉग आपको दिखाने वाले हैं। तो आपको मैं अपना डॉग दिखाती हूँ अभी। पहले आप बताइए, मैं आपको और भी वीडियोस भेजूँगी, आप उसको लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और मेरी वीडियोस देखती जाइएगा और मज़ेदार वीडियोस के साथ लाइक और शेयर भी करना। तो अब मैं अपना डॉगी आपको दिखाती हूँ। मेरे डॉगी का नाम है लकी। आपको अब मैं दिखाती हूँ ब्लैक। ये रहा हमारा डॉग लकी। ये देखिए अंदर है ये। अभी यहाँ से दिखाती हूँ आपको। ये देखिए, दिख रहा है आपको। अभी इसका मूड नहीं है बाहर आने का, इसलिए ये बेड के नीचे है। ये देखिए, ये रहा। That is लकी। बाहर आ जाओ, खा लो, बाहर आ जाओ। वो आ नहीं रहा है, तो अभी मैं आपको अपने डॉग की मतलब अपने डॉग का सब कुछ बताती हूँ। सो गाइस, मेरा डॉग ब्लैक कलर का है, उसका नाम है लकी। और लकी को मैंने जैसे मुझे ये गिफ्ट मिला था, तो मैंने इसको पाल लिया। मुझे ये बहुत प्यारा लगता है, इसलिए मैंने इसे रख लिया। और ये ब्लैक कलर का है, इसलिए ये बहुत प्यारा है। रफ इसके बाल हैं। तो और नीचे जो सब्सक्राइब का बटन होता है ना, उसे दबाइए और लाइक को दबाइए, व्यूज़ दीजिए मुझे, और मैं आपको और वीडियोस भेजूँगी। तो आज आप देख लीजिए कि मैं कहीं जा रही हूँ अभी, तो बाकी की वीडियो आपको बाद में दिखाऊंगी। ओके, बाय। सो गाइस, मुझे जहाँ पर जाना था वहाँ पर मैं तो आ गई। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि मैं कहाँ आई हूँ। मैं आई हूँ यहाँ पर। यहाँ एक पार्क है, ये जगह पार्क है। तो यहाँ पर मैं जब मैं थोड़ी बोर हो जाती हूँ ना घर पर, तब मैं इसी पार्क में आती हूँ और मुझे बहुत मज़ा आता है यहाँ पे। और सो मैं अब आपको अपना डॉग दिखा देती हूँ। मेरा डॉग बाहर आ गया। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए मेरा डॉग लकी। हेलो करो, हेलो। किचन में जाना है, जाओ किचन में जाओ। ये जहाँ पार्क में एक थोड़ा अंदर, पार्क के अंदर वाली जगह पे एक किचन भी बना है, तो मैंने वहाँ पर उसे देखा। मैं अपने डॉग को भी लेकर आई थी ना, इसलिए। तो मैं अब आपको बाकी की वीडियो कल दिखाऊंगी, तो इसलिए लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ओके, बाय। और गाइस, अगर आपको ये वीडियो जैसे शेयर करना होगा, अच्छा लगा होगा, तो फिर ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और मेरे डॉग को बहुत प्यार दीजिएगा। बट मेरा मन नहीं कर रहा वीडियो बंद करने का, इसलिए मैं आपको और आगे तक वीडियो दिखाती हूँ। चलो, मैं अभी वीडियो तो हाँ जी गाइस, अब मैं आपको दिखा रही हूँ अपना डॉग फिर से एक बार। और ये रहा, आपको देखने में ही प्यारा लग रहा होगा। फ्लफी से बाल है इसके, देखिए देखिए कैसे क्या। तो ये आपको मेरा डॉग अच्छा लगा। अब मैं आपको बाय कर रही हूँ। बाय, कल की वीडियो में फिर मिलते हैं।